मेरा नाम दनीश बीराज, हमारे फैक्ट्री का नाम माइकल है माइकल। मैं इधर फैक्ट्री के इंचार्ज हूँ। हमारा पाइप बना रहा है, आरसीसी पाइप और इलेक्ट्रिक पोल बना रहे हैं और ब्रिक्स बना रहे हैं। पहले हम लोग लेबर ज़्यादा मांगता था, अभी मैन्युअली हम लोग लोडिंग अनलोडिंग मैन्युअली करता था। 5 आदमी को लगा के हाथ से डेक्कल से करता था। अभी सेफ्टी कुछ डैमेज हो सकते हैं, लेबर का भी थोड़ा देसी में ऐसा डेंजर है, थोड़ा डेंजर। पहले तो हम लोग दिन में 20 किलोमीटर का बाहर गया तो 1 ही ट्रिप होएगा। अभी दिन में क्रेन आने के बाद 4-5 ट्रिप। मैं इस गाड़ी का ड्राइवर हूँ। अभी हम पाइप लोड करके लेके जा रहा है तो 2-3 तप्पी मारा है पाइप का गाड़ी का अंदर। तो उसका ऊपर आदमी भी बैठता है और कभी कभी आरटीओ भी गाड़ी भी रोक देता है और किधर भी जाने के लिए फाइन भी मारता है हमको। और अभी बहुत दिक्कत होता है हमको पाइप खाली करने में, रस्सी डालने में और अनलोड करने में बहुत दिक्कत होता है। और एक दिन में 1 ही ट्रिप होता है तो बहुत तकलीफ होता है। अभी हम लोग चौगुले से क्रेन आने के बाद हम लोग क्रेन से पाइप लोडिंग करते हैं, अनलोडिंग करते हैं। अभी लेबर भी ज़्यादा नहीं चाहिए। पहले 5 लेबर मांगता था, अभी उसमें 2 लेबर में काम होएगा। तो सेफ्टी भी अच्छा है, जगह भी ज़्यादा। पहले बहुत पाइप रखने के रोलिंग करके लेके जाने के लिए बहुत जगह मांगता था। अभी क्रेन किधर से उधर से डायरेक्ट उठाएगा, नीचे ऐसा। क्रेन का ऑपरेशन एकदम आसान है। कोई भी 2-3 दिन में मास्टर बन सकता है। इतना भी बड़ा काम रहने दो, लेकिन 2 ही आदमी से काम हो जाता है हमारा ठीक तरफ से। दिन में तो 4-5 ट्रिप तो मैं भी मारता हूँ और आराम से काम होता है। कुछ सेफ्टी भी होता है और किसी का कुछ टेंशन भी नहीं है। पहले हम लोग क्या करते हैं मालूम है, ये ईओटी क्रेन है ना, ये क्रेन से इधर से पानी से चेन डाल के ऐसे उठाएगा। गाड़ी उधर राम है ना, वो राम में ऐसे लगेगा गाड़ी। बाद में आदमी से डेक्कल से 5-5 पत्थर डालता है। अभी हम लोग क्रेन से डायरेक्ट लोड करता है। ये क्रेन है, अभी तो क्रेन है तो देखा ना, अभी इसमें डायरेक्ट पानी से ऐसा चेन डाल के 8 पत्थर एक ही साथ में उठाता है। पहला हम लोग हाथ से लोड करता था, अब बहुत तकलीफ होता था। अभी क्रेन से आया ना, हमको बहुत अच्छा हो गया। काम जल्दी जल्दी होता है। पहला हाथ से 2-2 घंटा करना मांगता था, अभी क्या 20 मिनट में लोड करके जा सकते हैं। क्रेन है, क्रेन से एक आदमी ऑपरेटर है। मैनुअल किया तो उसमें 100 जाएगा एक बड़ा गाड़ी में। क्रेन से क्या तो एक
ऊपर भी एक लाइन रख सकते हैं उसमें, जैसे पता जाएगा एक ही लोड में। पहले एक ही लोड दिन में एक ही लोड होता था, क्रेन से आता 2 दिन लोड हो जाएगा। लेबर के लिए वेट करना पड़ता था, तो एक गाड़ी गया, दूसरा गाड़ी आ गया, इधर आ गया, लेकिन वो लेबर के लिए रुकना पड़ता है। अभी क्रेन में तो ऐसा रुकना नहीं। अभी ये मैकेनिकल प्रॉब्लम्स आने से बाद हमको बिजनेस ज़्यादा बढ़ गया, लेबर का सेफ्टी भी उसमें। दूसरा कंपनी वाला ऑर्डर देने के लिए भी हम लोग, हमारा ऊपर विश्वास है, वो लोग को डेट देगा, उसका अंदर हम लोग कंप्लीट करेगा। स्लैब का ऑर्डर भी ज़्यादा आ रहे। सिप्ला उधर कंपनी में जाए तो वो लोग मैनुअल करने को नहीं देगा, हमारा गर्भ लेकर के वो लोग ऑर्डर भी हम लोग को दे रहे हैं। बराबर जगह में रख सकते हैं, आदमी से उठा के लेके जाने की तकलीफ है। पत्थर भी डैमेज ज़्यादा नहीं होएगा।